नरेंद्र मोदी सरकार को चौंकाने वाले फैसले लेने की आदत है। नए ट्रैफिक कानून में भी एकाएक बढ़े जुर्माने से लोग चौंके हुए हैं। चारों तरफ चर्चा हो रही है। बीजेपी शासित गुजरात नए ट्रैफिक कानून में तब्दीली करने वाला पहला राज्य बन गया है। अब कई राज्यों में जुर्माने की राशि घटाने की मांग की जा रही है और वहां की सत्ताधारी पार्टियां भी दावा कर रही है कि वो इसमें बदलाव लाएंगी। इस बीच नितिन गडकरी ने कमाई वाले दावे को ये कहते हुए खारिज कर दिया कि नया ट्रैफिक कानून राजस्व बढ़ाने का जरिया नहीं है और सरकार सड़क दुर्घटना में हर साल मारे जाने वाले 1.5 लाख लोगों की जान बचाने की खातिर सख्ती बढ़ा रही है। भारत में सचमुच बड़ी संख्या में लोग हर साल सड़क दुर्घटना के शिकार होते हैं। दुनिया भर में हर साल मारे जाने वाले 13.5 लाख लोगों में 1.5 लाख लोग भारत के होते हैं। ये बहुत बड़ी संख्या है, दुखी कर देने वाली संख्या। संयुक्त राष्ट्र के सतत विकास लक्ष्य के तहत 2020 तक सड़क दुर्घटनाओं में मारे जाने वाले लोगों की संख्या को आधा करने का लक्ष्य रखा गया है। कई साल पहले भारत इस लक्ष्य को अंगीकृत कर चुका है, लेकिन इसके बावजूद मौतों की संख्या में कोई कमी दर्ज नहीं हुई। 2015 में भारत में लगभग 1.5 लाख लोग मारे जाते थे। पिछले साल भी इतने ही लोग मारे गए। 2015 में ही भारत ने ब्राजीलिया घोषणा पत्र पर हस्ताक्षर किया। यह सतत विकास लक्ष्य के सिलसिले को ही आगे बढ़ाने वाला घोषणा पत्र है। इसके बाद क्या हुआ? कुछ बदला क्या? जवाब है नहीं। 5 मार्च 2018 को केंद्र सरकार ने सड़क हादसों को रोकने के लिए उठाए गए 23 कदमों की फहरिस्त जारी की। इनमें राष्ट्रीय सड़क सुरक्षा नीति, मॉडल ड्राइविंग ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट, दुर्घटना प्रबल जगहों की पहचान करने समेत जागरूकता अभियान वगैरह की प्रशंसा की गई। लेकिन ध्यान देने वाली बात यह है कि सरकार ने उस वक्त कहा कि मोटर व्हीकल विधेयक 2017 ने सड़क दुर्घटनाओं के सभी पहलुओं को कवर कर लिया है। 1.5 साल बाद फिर इसमें बदलाव क्यों करना पड़ा? क्या 2018 में सरकार के दावे खोखले थे या फिर समस्या कहीं और है? सरकार ने जब 2019 का नया ट्रैफिक कानून लागू किया तो ये दावा किया गया कि भारी जुर्मानों के चलते लोग ट्रैफिक कानून का सख्ती से पालन करेंगे। इस देश में सबसे ज़्यादा हादसे ना तो शराब पीकर गाड़ी चलाने से होते हैं, ना ही नाबालिग करते हैं, ना ही ख़राब मौसम के चलते होते हैं, ना ही रिहायशी इलाकों में होते हैं, ना ही महिलाएं करती है, ना ही ऑटो रिक्शा और ट्रक ड्राइवर करते हैं, ना ही ट्रैफिक लाइट तोड़ने से होते हैं। फिर हादसों की बड़ी वजह क्या है? सबसे ज़्यादा हादसे ओवर स्पीडिंग से होते हैं, खुली सड़कों पर होते हैं, साफ मौसम में होते हैं, निर्जन इलाकों में होते हैं, ड्राइविंग लाइसेंस के साथ होते हैं, नई गाड़ियों के साथ होते हैं। 18 से 25 साल के आयु वर्ग के लोग सबसे ज़्यादा हादसे करते हैं। सबसे ज़्यादा दोपहिया वाहन वाले मारे जाते हैं, फिर कार, टैक्सी वाले और उसके बाद सबसे ज़्यादा पैदल यात्री मारे जाते हैं। महिलाओं से ज़्यादा पुरुष हादसों के शिकार होते हैं और जिम्मेदार होते हैं। केंद्र सरकार ने 1.5 साल पहले जब मोटर व्हीकल विधेयक 2017 को मुकम्मल करार दिया तो उसमें इतने भारी जुर्माने का प्रावधान नहीं था। सरकार को उम्मीद थी कि नया कानून लागू हो जाएगा। ट्रैफिक नियमों के उल्लंघन को अगर नागरिक अपराध मानकर हत्या जैसे जघन्य अपराधों से अलग कसौटी पर परखा जाए तो 2 बातें उभरती है। पहली, लोगों में कानून पालन करने को लेकर उदासीनता, और दूसरी, सरकार द्वारा ट्रैफिक नियमों को सख्ती से लागू नहीं किया जाना। कानून को सख्ती से लागू कराना एक बात है और सख्त कानून बनाना दूसरी। मसलन एक उदाहरण देता हूँ। दिल्ली में गाड़ी चलाने वाले व्यक्ति की दिल्ली की सीमा पार कर जैसे ही गाजियाबाद या नोएडा घुसते हैं उनकी बॉडी लैंग्वेज बदल जाती है। वही चालक दिल्ली में जिन ट्रैफिक नियमों को फॉलो कर रहा होता है, गाजियाबाद में उन्हीं नियमों को तोड़ता है। वजह साफ है, उनको लगता है कि दिल्ली में कानून को सख्ती से लागू कराने के लिए पुलिस ज़्यादा चौकस है और गाजियाबाद में कम। डेटरेंस थ्योरी, डेटरेंट मतलब कि कानून को सख्त बनाया जाना। तो डेटरेंस थ्योरी को मानने वाले लोगों का कहना है कि अपराध नहीं करने वाले लोग ऐसा इसलिए नहीं करते क्योंकि वो सामाजिक नैतिकता में यकीन रखते हैं, बल्कि वो अपराध इसलिए नहीं करते क्योंकि उन्हें पकड़े जाने का डर होता है और सज़ा मिलने का डर होता है। इस सिद्धांत के समर्थकों का ये भी मानना है कि सज़ा जितनी सख्त होती है, अपराध की दर उतनी ही गिरती है। लेकिन डेटरेंस थ्योरी के आलोचकों का मानना है कि सज़ा मिलने का डर तो ठीक है, लेकिन सज़ा सख्त होने से अपराध रुकेंगे ऐसा नहीं कहा जा सकता। मिसाल के लिए, भारत में जब 2012 में निर्भया आंदोलन हुआ तो बलात्कार के लिए मौत की सज़ा की मांग
जोर शोर से उठ रही थी। इसके बाद कानून को और सख्त बनाया गया, लेकिन 2012 के बाद देश में बलात्कार के मामले और ज़्यादा बढ़ गए। इसे अगर दूसरे नज़रिए से देखें तो तस्वीर ज़्यादा साफ होगी। 1973 में रेप के मामलों में 44.5% लोगों को सज़ा होती थी। 2013 आते आते ये दर घटकर 27% रह गई। यानी कानून को सख्ती से लागू नहीं किया गया। इसलिए सख्त कानून बनाने के बाद भी मामले थमे नहीं। साफ लग रहा है कि सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल को 2020 तक पूरा करने के लक्ष्य से जब सरकार बहुत पीछे नजर आने लगी तो चंद महीने पहले सख्ती बढ़ाकर आंकड़ों को वहां तक ले जाने की कोशिश कर रही है जिसे अंतर्राष्ट्रीय मंच पर रखा जा सके। 2015 से लेकर अब तक 4.5 साल हो गए। अगर सरकार ने इस दौरान पहले से मौजूद कानून को सख्ती से लागू कराने का प्रयास किया होता तो हालात कहीं ज़्यादा बेहतर होते। आखिर में एक बात कि अमेरिका, कनाडा या फिर यूरोप के कुछ देशों में भारी जुर्माने की तुलना भारत के ट्रैफिक नियम से की जा रही है, तो उन देशों में जो प्रति व्यक्ति आमदनी है उसकी भी तुलना भारत के प्रति व्यक्ति आमदनी से होनी चाहिए। कि यहाँ पर अगर 10,000 रुपये की नौकरी देने की बजाय सरकार पकौड़ा उद्योग और तमाम इस तरह की दलीलें दे रही है, तो क्या ऐसे में 15,000 की स्कूटी चढ़ने वाले पर 23,000 का जुर्माना लगाया जाना वाजिब है? आज के लिए बस इतना ही। हम फिर मिलेंगे कल परसों में। तब तक के लिए नमस्कार।